क्या आप जानते हैं जब म्यांमार और थाईलैंड में भूकंप आया तो वहाँ की बिल्डिंग तक टूटकर बिखर गई। लेकिन जापान ऐसी कौन सी टेक्नोलॉजी यूज करता है कि सबसे तेज भूकंप आने पर भी वहाँ की बिल्डिंग हिलती तक नहीं है। चलिए जानते हैं। दोस्तों, जापान की बिल्डिंग को अर्थक्वेक प्रूफ बनाया जाता है, जिसके लिए यहाँ हर एक बिल्डिंग को बनाने के बाद इस तरह की मशीनों से उसे भूकंप के जोरदार झटके दिए जाते हैं। इससे पता लग जाता है कि भूकंप आने पर बिल्डिंग टिकेगी या ढह जाएगी। और तो ये देखिए, जापान की बिल्डिंग की नींव नॉर्मल बिल्डिंग जैसी नहीं होती, बल्कि इसके नीचे रबड़ या स्टील के पैड लगा देते हैं, जो इमारत को जमीन से अलग कर देता है। ऐसे में जब भूकंप आता है तो कंपन की वजह से इमारत का निचला हिस्सा तो हिलता है, लेकिन ऊपरी हिस्सा बहुत ही कम हिलता है।